इनको नींद नहीं आ रही है। ये देखिए कर रही हैं, सोने के लिए बोल रही हूँ तो ये हमारा हालत कैसा हो गया और इनके पापा का तो हालत एकदम बेहाल हो गया है इनके पीछे दौड़ दौड़ के। और ये जो है कि एकदम बिल्कुल एक जगह नहीं बैठती, देखिए एक जगह जो बैठो